रेस्टोरेंट में मिलती है उससे बेटर फ्राइड चिकन घर में बनाते हैं। पहले देखो डालो इसमें अंडा तोड़ के, अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्ची पाउडर, चिकन मसाला, तंदूरी मसाला, ये गरम मसाला, नमक डाल। अभी चिकन डालते हैं इसमें, इसके अंदर ये इसको मिक्स करो। ये कॉर्नफ्लावर, ये कोटेड नाइसली हमारा रेसिपी। अभी इसको 15 मिनट रख दो। हाँ हो गया। तो आपका फ्राइड चिकन अब रेडी है। क्या कलर आया है, इट्स सो क्रिस्प